Good morning, student. Welcome to your SSC class. Today I am going to explain chapter 7, geography. The title of the chapter 7 is Life in Desert. Yesterday I have explained hot desert, Sahara. Today I am going to explain cold desert. Cold desert, the example of the cold desert is Ladakh. Ladakh is situated in the northernmost part of India. The land Ladakh is a rocky desert situated among high mountain ranges. It is bounded in the north by the Karakoram Range and in the south the Jaskar Mountains. The Ladakh Range runs through the region. The landscape is dominated by high altitude plains and deep valleys. Because of the bareness, Ladakh is often referred to as the moon land or the broken moon. The region is drained by the river Indus and several of its tributaries like the Jaskar and the Shok. The Suru and Nubra are other important rivers of this region. There are many large glaciers, particularly in the Karakoram Range. Ladakh, जो कि cold desert है, जो कि situated है कहाँ पर? Karakoram Range में. और ये landscape is dominated by high altitude. ये जो region है, वो कहाँ मिलता है? High latitude में मिलता, altitude में मिलता है. और because of its banner, क्योंकि यहाँ पर क्या है? जो rainfall है, जो precipitation है, वो बहुत ही less होता है. That's why this land is known as barrenness because the less vegetation, so the less vegetation. It means this land is barren. That's why Ladakh is often refers to the moon land. इसीलिए लद्दाख को moon land या broken moon भी कहते हैं. You know कि ये क्योंकि ice है तो ये पूरा क्या है? White है. जो इसका sand है वो पूरा white है और ये दूर से देखने पे कैसा लगता है? एकदम moon की तरह. इसके आसपास में कई rivers हैं जैसे Jaskar, Indus और उसकी tributaries. इसके बाद यहाँ ग्लेशियर, ये कहाँ मिलता है? ग्लेशियर्स मिलता है जो कि पर्टिकुलर कहाँ पे? काराकोरम रेंज में. इफ़ वी टॉक अबाउट द क्लाइमेट, लद्दाख इज सिचुएटेड एट अ हाई एल्टीट्यूड एंड अ ग्रेट डिस्टेंस फ्रॉम द सी. अगर हम सिचुएशन की बात करें तो लद्दाख इज सिचुएटेड इन अ हाई एल्टीट्यूड एंड ग्रेट डिस्टेंस फ्रॉम द सी. सी लेवल से क्या है? बहुत ही हाई है. देयरफॉर हैज़ एन एक्सट्रीमली कोल्ड एंड ड्राई क्लाइमेट्स. क्योंकि बहुत हाई है एल्टीट्यूड पे, सी से बहुत है तो क्या होगा? बहुत ज़्यादा जो ऊपर जो हिली जहाँ पे एल्टीट्यूड कम होता चला जाएगा, एल्टीट्यूड ज़्यादा होगा तो क्या होगा? वो एरिया बहुत ही कोल्ड होगा. एंड रिसीव मोस्ट ऑफ इट्स प्रेसिपिटेशन इन द फॉर्म ऑफ स्नो. दस लद्दाख कैन बी रिगार्डेड एज अ कोल्ड डेजर्ट. वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ, द वेजिटेशन ऑफ लद्दाख इज स्पार्स ड्यू टू द हार्श क्लाइमेट. The grasses and the shrub growing on which mountain slope provide scanty pasture which support grazing animals. Slanted willow and poplar trees are found mainly in the valleys and along the rivers. The wildlife includes wild goats and yaks, a type of wild ass called the एंड बर्ड्स सच एज अ चुकर. इस तरह के जो पीजन है, स्नो पीजन है, इस तरह के यहाँ पर जो वाइल्ड एनिमल्स यानी जो एनिमल्स बर्ड्स जो है वो मिलती है. इसके अलावा वाइल्ड गोल्ड्स मिलते हैं, याक मिलते हैं. ओके, हिमालयन जिराफन करके है, गोल्डन ईगल होता है. यहाँ पे लाइफ ऑफ द पीपल की बात करें अगर तो कैसे यहाँ के लोग रहते हैं. लद्दाख इज स्पार्सली populated as a natural conditions are not ideal for human habitation. You know ki desert area is not good for the habitation, that's why the population is very less. The people of eastern Ladakh are many Tibetan Buddhists. ye jo religion hai kisko follow karte hain? Buddhist ko. They speak the Ladakhi language. ye log jo language use karte hain it's called the Ladakhi. लद्दाख हैज़ अ नंबर ऑफ बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री सच आर नोन एज गोम्पास. एक गोम्पास क्या बोलते हैं? यहाँ पे बहुत ज़्यादा बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज है जिसको हम गोम्पा बोलते हैं. इनका मेन वर्क क्या है? दे स्पीक द बल्टी लैंग्वेज. एक इनकी मोस्टली मुस्लिम्स भी हैं यहाँ पर और यहाँ पे इनकी जो लैंग्वेज जो यूज़ करते हैं वो एक इनकी बल्टी लैंग्वेज भी है. क्रॉप कल्टिवेशन की बात करें, क्रॉप्स आर ग्रोन ऑन द लोअर स्लोप्स एंड इन द वैलीज.
Barley is the chief crop. Other crops include wheat, potato, peas, beans and turnips. Crops are grown in small plots with arrangement for irrigation. You know कि यहाँ पे arrangement करा जाता है irrigation का और फिर जाके crops उगती, क्योंकि जो area है वो बहुत ही less precipitation है यहाँ पर. मेन और दूसरा क्या इनका वर्क है, एनिमल रियरिंग. यहाँ पर जो सेकंड वर्क, जैसे कि आपने हॉट डेजर्ट में भी देखा था एनिमल रियरिंग क्या होता है यहाँ पर फेमस. इसके अलावा मिनरल्स एंड इंडस्ट्रीज. लद्दाख डज नॉट हैव एन मिनरल एक्सेप्ट सल्फर एंड बोरेक्स. यहाँ पे सल्फर और बोरेक्स के अलावा और कोई ज़्यादा मिनरल्स यहाँ पर नहीं मिलते. जैसे कि आपने हॉट डेजर्ट में थे, सहारा इज़ अ रिच सोर्स ऑफ द मिनरल्स, बट दिस लद्दाख इज़ नॉट द गुड सोर्स फॉर द मिनरल्स. के अलावा यहाँ पे छोटी छोटी इंडस्ट्रीज जैसे कारपेट मेकिंग, एम्ब्रॉयडरी और फ्लरिशिंग, इस तरह के वर्क. वुलन क्लोथ इज़ इम्पॉर्टेंट मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट ऑफ दिस रीजन, जो कि जैसे कि आपने देखा लगा टूरिज्म. टूरिज्म इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट पार्ट इन दिस रीजन. ट्रांसपोर्ट के लिए वही आपको पता है कि जो ट्रांसपोर्ट जो फैसिलिटीज़ इन लद्दाख में बहुत ज़्यादा सुटेबल नहीं है, बट फिर भी यहाँ पर सब चीज़ें कंफर्टेबल है. आ रोड थ्रू द पास कनेक्ट ले टू द वेल ऑफ कश्मीर. अब बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा अभी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, टनल बन रहे हैं जिससे कि हम लद्दाख तक कश्मीर को लद्दाख से कनेक्ट कर सकें और वहाँ पे ट्रांसपोर्ट अच्छे से कर सकें. तो इन दिस चैप्टर यू लर्न हॉट डेजर्ट, अबाउट द हॉट डेजर्ट एंड अबाउट द